क्या आप अपनी बड़ी फैमिली के लिए एक पावरफुल वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? लॉयड की ये 9 kg सेमी ऑटोमेटिक मशीन शानदार डिजाइन और एडवांस्ड इनबिल्ट हीटर के साथ आती है। ये बेहतरीन वॉश क्वालिटी और पूरी सेफ्टी इंश्योर करती है। आइए इसके कमाल के फीचर्स देखते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड हाई कैपेसिटी। ये वॉशिंग मशीन बेहद आकर्षक वाइब्रेंट ऑरेंज और ग्रे कलर फिनिश के साथ आती है जो आपके घर के इंटीरियर को प्रीमियम लुक देती है। इसकी 9 kg कैपेसिटी आपकी बड़ी फैमिली के भारी लॉन्ड्री लोड के लिए एकदम परफेक्ट है। इसका ट्विन टब डिजाइन और बैक पैनल पर बेहतरीन कोड मैनेजमेंट इसे रोजमर्रा के यूज के लिए बहुत ही सेफ और कन्वीनियंट बनाता है। स्लीक प्रोफाइल एंड 5 स्टार एफिशिएंसी। इसका स्लीक साइड प्रोफाइल इसे कम स्पेस में आसानी से फिट होने में मदद करता है। बेहतरीन पावर सेविंग्स के लिए इसे 5 स्टार एनर्जी रेटिंग मिली है जो इलेक्ट्रिसिटी और पानी की भारी बचत करती है। इसमें लगी F क्लास इंसुलेशन वाली ड्यूरेबल मोटर लंबे समय तक शानदार परफॉर्मेंस देती है जिससे मंथली बिल्स कम आते हैं और आपको बेहतरीन एफिशिएंसी मिलती है। ड्यूरेबल बिल्ड एंड एंटी स्किड मोबिलिटी। ऊपर दिए गए मजबूत ट्रांसपेरेंट लिड्स इसे एक स्टाइलिश अपील देते हैं और धोने की पूरी प्रोसेस को काफी सेफ रखते हैं। इसके बेस में एंटी स्किड बिग व्हील्स लगे हैं जिनकी मदद से इस भारी अप्लायंस को घर में कहीं भी मूव करना बहुत ही आसान हो जाता है। ये मजबूत बिल्ड क्वालिटी आपको लंबे समय तक एक बेहतरीन ड्यूरेबिलिटी प्रदान करती है। डिजिटल कंट्रोल पैनल एंड इनबिल्ट हीटर। इसके एडवांस्ड डिजिटल पैनल पर 8 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं। इस वॉशिंग मशीन में इनबिल्ट हीटर मौजूद है जो पानी को गर्म करके कपड़ों से जर्म्स को पूरी तरह निकाल देता है। इसमें मेमोरी बैकअप और स्पेशल डिटर्जेंट मिक्स साइकिल जैसे स्मार्ट फीचर्स भी दिए गए हैं जो 1300 RPM स्पिन स्पीड के साथ मिलकर आपको अल्टीमेट वॉश क्वालिटी प्रदान करते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।